पाँव खोलने, हिप पीछे को निकाल। अच्छा, हिप पीछे को निकाल। ये अंदर जाना चाहिए। करो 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 ये। अच्छा, अब इस पूरा पूरा खोलेंगे, फिर नीचे बस उठाना है। ये पेट टाइट होना चाहिए हर वर्जिश में। हेलो एवरीवन, दिस इज़ सलमान फिरोज़। आई एम एन एक्सरसाइज फिजियोलॉजिस्ट एंड कायरोप्रैक्टर। आज की इस वीडियो में मैं जी आपको एडजस्टमेंट का सेशन करके दिखाने लगा हूँ। ये हैं जी आकिब पहलवान। ये पाकिस्तान के एलीट जूडो के प्लेयर हैं, नेशनल चैम्पियन है और हमारे इंटरनेशनल एथलीट हैं पाकिस्तान के। पाकिस्तान बाबड़ा को रिप्रेजेंट करते हैं बेसिकली। अच्छा, ये हमारे पास चूँकि हमारा ज़्यादातर स्पोर्ट्स के साथ लिंक है, तो स्पोर्ट्स के हमारे पास काफ़ी एथलीट्स आते हैं। ये जब हमारे पास आते थे तो इनको रोटेटर कफ इनका टीयर था, तो रोटेटर कफ की टीयर की इन्होंने ऑर्थोस्कोपी की रिकन्स्ट्रक्शन करवाई है। सर्जरी के बाद अब इन्हें 2 महीने हो गए हैं, तो अब 2 महीनों के बाद इनका पोस्ट सर्जरी का, इनके पहले एडजस्टमेंट का सेशन है। हम इनकी एडजस्टमेंट करेंगे और इसके बाद इनकी कुछ रिहेबिलिटेशन की इन्हें एक्सरसाइजेज ऐड करवाएंगे। वीडियो एंड तक क्लास में देखिएगा। अच्छा, अगर शोल्डर की हाइट देखी जाए ना, तो ये वाला शोल्डर ऊंचा है, ये वाला शोल्डर नीचा है। खेलते हुए ज़्यादा डोमिनेंट हाथ आपका कौन सा? राइट वाला है? लेफ़्ट से डोमिनेट करते हो, ठीक है। अच्छा, ये वाला हाथ ऐसे मुक्का बनाएंगे, नीचे नहीं जाने देना। 1 2 3। ये वाला बनाएंगे, नीचे नहीं जाने देना। 1 2 3। ये अभी भी वीक है। कितनी देर पहले सर्जरी हुई थी? 2 पक्का? तब से कोई एक्सरसाइज कर नहीं रहे इसकी किसी भी किस्म की। जनाब आपकी ये वाली जो है ना, एक तो चलें एक्सरसाइज नहीं कर रहे, ये लैट है मसल, ये इनएक्टिव है, बिल्कुल इनएक्टिव है। चलो पहले इसे एडजस्ट करते हैं ना, तो फिर स्ट्रक्चर को एडजस्ट करने के बाद फिर इसे एक्टिवेट करते हैं। उल्टा लेटेंगे, लंबा सांस बाहर, फिर से, फिर से, फिर से, लास्ट। शोल्डर रिलैक्स। चेहरा ढीला, सीधे लेटेंगे ज़रा। अच्छा, मुक्का बना के ऐसे साथ जोड़ के रखेंगे, ठीक है। और इसे मैं ऐसे बाहर को खोलूँगा, बाहर नहीं खोलने देना, ताकत रखनी है। 1 2 3, ठीक है। फिर ताकत रखनी है। 1 2 3। दूसरी तरफ दर्द नहीं होनी चाहिए। 1 2 3, 1 2 3। वीक है, बहुत वीक है। फिर लास्ट 1 2 3। ये वो वाला मसला है जो खींचने के काम आता है, ग्रिप से वर्दी खींचनी, तो खींचने वाला मसला काफ़ी ज़्यादा वीक है। अच्छा, इसको ऐसे रखेंगे मुक्का बना के, इसे मैं इधर मैं ऐसे नीचे पुश करूँगा, नीचे नहीं जाने देना, यानी कि मैं इसको, हाँ ऐसे 1 2 3, फिर 1 2 3, ठीक है। ये भी वीक है जी। इसको जी न्यूरोलॉजिकली एक्टिवेट करने के लिए हम सर्वाइकल को एडजस्ट करेंगे, क्योंकि सर्वाइकल से इसका जो है ना नर्व सप्लाई हमारे लैट को, रैम्बोइड को, इन मसल्स में जाती है। सर्वाइकल को ज़रा एडजस्ट करते हैं। साइड, लंबा सांस बाहर,
बैठेंगे पाँव उस तरफ। अच्छा, एसी जॉइंट को जेंटली हल्का सा पेन नहीं इसमें होनी चाहिए। बस जी जनाब। में भी खींचना है ना तो हमने लैट को एक्टिवेट करना है। उसके लिए सबसे पहले हमने बिल्कुल टांगे शोल्डर हाइट के हिसाब से खोलनी है, थोड़ा सा आगे को झुक जाना है, घुटने फोल्ड थोड़ा सा आगे को झुक जाना। अब इसको मैंने ऐसे खींचना है। अच्छा, और ध्यान रखना है इस जगह पे ना अपनी जो सी हमारी ऐसे खींचने में कमज़ोर है ना, इस जगह पे फोकस रखना है। ये यहाँ तक लेके आना है। करें ज़रा, ठीक, हाँ थोड़ा सा और झुक जा, थोड़ा सा, हाँ ये। अब इसे नीचे को खींचना, कोनी सीधी, कोनी सीधी, हाँ ये, हाँ वो थोड़ा सा और झुक जा, आगे को झुक जा, हाँ। फोकस में रखेंगे ये वाला मसल ना, ये हमारा वीक है। ये कोनियाँ सीधी, चेहरा बिल्कुल सीधा। अच्छा अब हाँ ये अंदर जाना चाहिए। करो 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 ये। अच्छा अब इस एंड पोजीशन पे आगे रोक देना है, कोनियाँ बिल्कुल सीधी, यहाँ रोक देना, रोक देना। 5 सेकंड तक होल्ड, फिर वापस जाना, फिर वापस एंड पोजीशन पे होल्ड, वापस स्लो जाना है, स्लो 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 स्लो, फिर आखिरी दफ़ा। पेट टाइट, वापस स्लो जाना, स्लो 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 ये। अच्छा एक सेट इसका हो गया। ये वाली बैंड तो आप लोगों के पास इजीली होती है ना। एक मसल को स्ट्रेच करना है। अच्छा अब उसकी स्ट्रेचिंग क्या है कि ये हमने कोई रेजिस्टेंस बैंड इस तरह पकड़ लेना है, या वो ग्राउंड के अंदर बार नहीं होते लटकने वाले, उसको ऐसे नीचे से पकड़ लेना है, या ना पकड़ ली नहीं। ठीक है, अब मैंने पाँव खोलने हैं और हिप पीछे को निकालना है। पाँव खोलने हैं, हिप पीछे को निकालना है। अच्छा हिप पीछे को निकालना, पूरा मेरा बाजू खुला है, ये जगह स्ट्रेच हो रही है। इस जगह का अब स्ट्रेच बढ़ाने के लिए मैं क्या करूँगा, हिप को ये ट्विस्ट कर दूँगा। यानी कि पहले था पीछे को निकाला, अब है हिप को इस साइड पे भेज दिया। अब ये पूरा मसल खोल रहा है, इधर पूरी स्ट्रेच आ रही है। अच्छा अब इस हर वर्जिश में, क्योंकि हमारी भी सर्जरी हुई है, दर्द इतनी सी भी नहीं होनी चाहिए। कहीं भी दर्द हो उसकी रेंज कम कर देंगे। यानी कि अगर इधर जाके पूरा खोलने में दर्द है ना तो थोड़ा कम खोल देंगे, इधर पूरा जाने में दर्द है तो थोड़ा कम चले जाएंगे। करेंगे ज़रा, हाँ हिप पीछे, ये ठुमका पीछे, दुम उठाएंगे अपनी, जैसा कहते हैं ना दुम, हाँ ये। अच्छा अब ये हाथ जो है ना अंडर हैंड ग्रिप आएगा, अंडर हैंड ऐसे, ये हाँ। और ये जितना ज़्यादा ऐसे रहेगा उतना ज़्यादा स्ट्रेच आएगा उस मसल में। यहाँ खिंचाव महसूस हो रहा है कि नहीं हो रहा है। अच्छा अब ये जिसे कहते हैं ना ठुमका, इसको इस तरफ निकालना, अगला धार इधर ही रहेगा, सिर्फ ये इतना हिस्सा मुड़ेगा, ये पूरे मसल फाइबर खींचने चाहिए। अच्छा अब इसका कम्बिनेशन उसके साथ है, ये स्ट्रेचिंग है उसी मसल की और वो उसी मसल की एक्टिवेशन है। स्ट्रेच करेंगे फिर एक्टिवेट करेंगे, फिर स्ट्रेच करेंगे फिर एक्टिवेट करेंगे। और ये मसल हमारा ज़्यादा तगड़ा होना चाहिए, क्योंकि हमारे गेम का सारा पुल इससे हम करते हैं। गर्दन इसमें न्यूट्रल रखे, ज़्यादा बेहतर है। वो देख ले, इसमें गर्दन का, उसके अंदर गर्दन का रोल है, इसमें गर्दन जैसी मर्जी रखे, कोई टेंशन नहीं। अच्छा ये हो गया, इसके बाद फिर वो सेट, फिर ये, फिर ये। अच्छा ये रोज़ाना एक्सरसाइज में तो घर में भी इजीली कर सकते हैं ना। एक तो ये कर लिया, दूसरे नंबर पे हमने इसको स्टेबल करना है, ठीक है, ताकि अभी सर्जरी हुई है ये ज़्यादा खुले ना। अब इसकी स्टेबिलिटी के लिए स्टार्ट हम करेंगे इधर से कि दीवार पे ऐसे हाथ है। अच्छा इसको ऐसे पुल करना है, फिर ऐसे करना है, ये करना है, फिर ये करना है। स्टार्ट हमने इससे करना है, सिंगल से। अब देखते हैं सिंगल सही है तो फिर आहिस्ता आहिस्ता नीचे करते हैं। अच्छा सिर्फ एक शोल्डर मूव होगा, ठीक है, वापस, हाँ ठीक है, वापस, फिर
पेट टाइट होना चाहिए, पेट बिल्कुल टाइट, हाँ पेट टाइट, हाँ वापस ये पूरा जैसे कहते हैं ना पर, ये पूरा फिरना चाहिए, वापस फिर वापस फिर वापस फिर बस। अच्छा अब इसे आपने सिर्फ और सिर्फ, क्योंकि इसमें ज़ोर नहीं लगता ना, ये सिर्फ और सिर्फ आप मूव करिए, वार्म अप किए। असल जो है ना वो नीचे हमने करनी है, अब नीचे हमने करनी पुशअप इसी पोजीशन में प्लान। अब इसको हमने रोक के रखना है। अच्छा अब इसके अंदर अगर तो दर्द होती है तो थोड़ी सी ऊंची जगह पे कर लेंगे, जैसा कुर्सी पे कर लेते हैं। अगर दर्द नहीं होती तो नीचे कर लेंगे। ये इस पोजीशन पे रहना है, शोल्डर हाइट के मुताबिक टांग खुलेगी, सीधा नीचे, दोनों पार्ट आपस में जुड़ेंगे, फिर ऊपर, फिर दोनों पार्ट आपस में जुड़ेंगे, फिर ऊपर, गर्दन सीधी, कमर सीधी, पूरा प्लैंक, फिर नीचे, फिर ऊपर, फिर नीचे, फिर करेंगे ज़रा, होता है हाँ कमर सीधी, हाँ ये, फिर हाँ फिर ये, कोनी सीधी रहेगी, कोनी नहीं मुड़ेगी, ये हम इसकी ना ग्लाइडिंग को थोड़ा सा एक्टिवेट करें कि प्रॉपर ग्लाइड करें। ठीक होगा, दर्द तो नहीं ना हो रही इसमें। अच्छा अब इसी पोजीशन में हमने जो जैसा टोबे लगाते हैं ना पुशअप, ऊपर नहीं उठना, सिर्फ नीचे रहना, इधर सिर्फ ये, पूरा नीचे जाया जाता है, पूरा नीचे, हाँ इधर से सिर्फ इतना था, पूरा नहीं टोबा लगाना, अभी पूरी पुशअप नहीं लगानी। बस, इसमें दर्द तो नहीं होती। अच्छा अभी हमने कोई पूरा डंड नहीं लगाना, फ़िलहाल लगाना ही नहीं ना, लगाना ही आधा या तो इसमें मसला तभी होगा जब हम नीचे से पूरा ऊपर जाएंगे ना, वो पूरा ज़ोर लगता है, हमने रहना ही आधा। ये हो गया, ये पकड़े, कोनियाँ इसके साथ जुड़ी रहेंगी। अच्छा अब इसको बाहर को खोलेंगे जितना खुलता है, ये बाहर को खोलेंगे, खोलने के बाद अब इसको ऐसे पुश कर देंगे। इनके पहले इसको बाहर को खोला जितना खुलता है, अब इसके बाद इसे पुल कर दिया, फिर बाहर को खोला जितना खुलता है, बाहर को खोला, अब उसके बाद ऐसे पुल कर दिया, और कौन हाथ ऐसे होने चाहिए, थोड़ा सा दूर पकड़ लें क्योंकि बाहर, हाँ ये कौन ये साथ रहेंगे, हाँ बाहर को खोलेंगे, हाँ अब पूरा, और पूरा ऊपर इधर तक, फिर वापस। अच्छा इसमें जो मेन चीज़ है ना फोकस रखने वाली, वो ये है कि वापसी स्लो करनी है, वापस स्लो करेंगे पूरा, अब पूरा ऊपर, फिर नीचे, आराम से, फिर पूरा खोलेंगे, फिर नीचे, आराम से, दर्द तो नहीं हो रही, फिर वापस, आखिरी दफ़ा, हाँ ये, फिर वापस जी। अब पता क्या है, अब इसके अंदर पोस्चर बिल्कुल सही होना चाहिए, पेट टाइट, शोल्डर ढीले, और ये पर बिल्कुल ऐसे साजो। एक होता है हम शिरक करते हैं ना, एक होता है हम ये करते हैं एंटी शिरक, हमने नीचे ला कर रोक देना, ऐसे ऊपर जाएं, ऐसे नीचे आएँ, अब इधर रोक देना पूरा जितना नीचे जाता है। अब इस पोजीशन में मेरा सीना भी टाइट है, मेरे ये पार्ट भी टाइट है। अब मैं क्या करूँगा, हाथ रखूँगा इधर, और इसको ऊपर को पुल करना, कोनियों से, हाथ इधर रहना है, कोनियों से उठाना है, ये पेट टाइट होना चाहिए हर वर्जिश में, कोनियाँ ऊपर उठानी है, ये ऐसे वी बनना चाहिए कोनियों का ना, ये इधर ये उठाना,
फिर नीचे, हाँ फिर ये उठाना। अब ये इसमें मेन चीज़ क्या है कि ये वाली लाइन बिल्कुल सीधी हो, गुट ऐसे ना हो, गुट सीधा हो, कोहनी से उठाना है। और इसे करके देखिए, इसमें दर्द नहीं होनी चाहिए ज़रा भी। पेट टाइट, और ये करना है, ये पर थोड़ा सा पीछे को जोड़ना है, पर ये ठीक है। अब कोहनियों से उठाना है, ये इसमें दर्द तो नहीं हो रही कंधे में। फिर नीचे, फिर उठाना, फिर नीचे, बेहतरीन ज़बरदस्त, फिर उठाना। अच्छा, ये माथे से ऊपर नहीं जाना, हाँ ये फिर ये हम बेसिकली पट्ठों को मजबूत नहीं कर रहे, ये हम स्टेबिलिटी और एंड रेंज तक ना उसके मसल्स को थोड़ा सा वो एक्टिवेट कर रहे हैं। करें करें करें, पेट हर मुसलसल टाइट होना चाहिए। करें, हाँ टाइट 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 टाइट। अच्छा, अब ये जो एक्सरसाइज है ना, इसको आप एक एक करके भी कर सकते हैं, इसका सर्किट भी कर सकते हैं, वो आप पे डिपेंड करता है। रेपिटेशन शुरू तो आपने करनी ना 10-10 के 3 दफ़ा ना, आहिस्ता आहिस्ता आपने इसको सर्किट बना के करना है। और अभी जो कि ऑपरेशन के बाद हमने अभी शुरू करने लगे एक्सरसाइज, अभी चाहे थोड़ी करें, लेकिन आहिस्ता आहिस्ता इसकी प्रोग्रेशन करेंगे तो हमारा कंधा मजबूत होना शुरू हो जाएगा। और 2 हफ्ते बाद फिर दोबारा हमने वर्जिश चेंज करेंगे। ये वर्जिश साथ साथ चेंज होती रहेगी, इसमें प्रोग्रेशन होता रहेगा, तो जनाब बेहतरीन हो जाएगा काम।